الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. البلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. اللہ تعالیٰ نے اپنی کلام کی اس آیت میں ایک بہت عجیب عمرانیات کا اصول بیان فرمایا ہے کہ جو بستی طیب ہوتی ہے پاک ہوتی ہے یخرج نباتہ بإذن ربہ اس کی کھیتی اگتی ہے پروردگار کے حکم سے اور جو بستی ناپاک ہوتی ہے خبیث ہوتی ہے لا یخرج الا نکدا وہاں جو کچھ نکلتا ہے وہ بھی اسی طرح کا ہوتا ہے. اگر اور کچھ لاجپور میں نہ ہوتا صرف فقیح العصر حکیم الامت عارف باللہ حضرت مولانا مفتی سید عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمۃ اللہ علیہ کی تنہا ذات گرامی ہوتی تو لاجپور کے لیے فخر کے لیے کافی تھا. میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کہ بالکل ہم اثر تھے ہم عمر تھے وہ, لیکن میں نے دونوں کو ایک دوسرے کا ایسا احترام کرتے ہوئے دیکھا جیسے کوئی بہت چھوٹا اپنے بہت بڑے کا احترام کرتا ہے, علم میں بھی اور معرفت میں بھی. حالانکہ وہاں تو اور بہت بھی ایک سلسلہ گزرا ہے صالحین کا, ایک پورا سلسلہ ہے مشائخ کا جو وہاں مدفون ہے اور بڑا قدیم نسب ہے لاجپور کا, بہت پرانی تاریخ ہے لاجپور کی. لیکن میں نے کہا میں خود دہراتا ہوں اور کچھ نہ ہوتا صرف ایک ذات گرامی ہوتی تو کافی تھا. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی بستی میں پیدا فرمایا, ایسی بستی سے وطنی نسبت عطا فرمائی. وطنی نسبت اور جہاں کی مٹی سے انسان پیدا ہوتا ہے اور اگتا ہے اس کا اثر پڑتا ہے. یہ بات خود بعض وقت علاقے والوں کو خود محسوس نہیں ہوتی جتنی باہر سے دیکھنے والے کو محسوس ہوتی, بعض وقت خود قدر اتنی نہیں ہوتی جتنی کی ہونی چاہیے. دوسری بات, اس نعمت پر بھی اللہ تعالیٰ شکر کی توفیق عطا فرمائے کہ آپ اتنی دور آ کر بھی اپنے وطن کو نہیں بھولے, اپنے گاؤں کی اور وطن کی ضروریات کو نہیں بھولے, اپنے ضرورت مند بھائیوں اور بہنوں کو نہیں بھولے. ورنہ ہو سکتا تھا کہ مغرب کے اس معاشرے میں ایسی غفلت طاری ہوتی کہ اپنے روٹس کو اور اپنے وطن کو بھول جاتے یا معاذ اللہ حقارت کی نگاہ سے دیکھنے لگتے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے آپ پر اور بحثیت مجموعی پورے اہل گجرات پر. یہ بڑا خصوصی ایک کرم ہے اللہ تعالیٰ کا ان پر کہ وہ دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں اپنے وطن سے رشتہ قائم رکھتے ہیں, وہاں کے بزرگوں سے, وہاں کے اداروں سے, وہاں کی مسجدوں سے, وہاں کی غریب عوام سے, وہاں کی ضروریات سے تعلق باقی رکھتے ہیں. اس کے بہت دور رس نتیجے ہیں, ورنہ سات سمندر پار کا یہ کلچر ایسیمولیٹ کر لیتا, بالکل نگل لیتا اور ہضم کر لیتا. یہ اس کا جو رشتہ ہے وطن کا, یہ بہت سی برائیوں سے روکے ہوئے ہے ابھی تک کی نسلوں کو. اللہ آئندہ کی نسلوں کی حفاظت کی بھی سامان پیدا کرے. بہت سے ملکوں میں ایسا نہیں ہوا, بہت سے ملکوں میں کچھ آبادیاں منتقل ہوئی ہیں وہ جا کر نہیں, لیکن انہوں نے اپنے وطن سے رشتہ توڑ لیا.
ब्राजील की आबादी की गालिब अक्सरियत अरब मुसलमानों की है, लेकिन आज वहां चंद परसेंट मुसलमान है। उन लोगों ने रिश्ता अपने वतन से तोड़ लिया तो अपने दीन से रिश्ता टूट गया। तो अपने वतन से और अपने गांव से और अपने कस्बे से, वहां की तारीख से, वहां के तकाजों से, वहां की मिट्टी से, वहां की गलियों से रिश्ता कायम रखना, ये सिर्फ वतन से रिश्ता कायम नहीं रखना है बल्कि इंशाअल्लाह अपने दीन से और अपनी कल्चर और तहजीब से भी रिश्ता कायम रखना है और अपने माजी से भी रिश्ता कायम रखना है। इसलिए कि इंसान अगर अपने माजी से टूट गया तो उसका मुस्तकबिल कभी बन नहीं सकता, सवाल ही नहीं पैदा होता। इसलिए कि उसका मुस्तकबिल फिर नहीं बनेगा, वो किसी और कौम का मुस्तकबिल बनाने में एक मजदूर, एक लेबरर और एक पुली का किरदार अदा करे, ये वो कर सकता है, लेकिन उसका अपना मुस्तकबिल तब बनेगा जब वो उसका अपना ताल्लुक अपने माजी से मजबूत हो। और ये भी अल्लाह ताला ने आप हजरात को सलीका दिया है, इस पर अल्लाह शुक्र की तौफीक, और जो कमी कोताही हर एक से रही जाती है अल्लाह ताला उसे माफ फरमाते हैं। दो मशवरे देना चाहता हूं, दो मशवरे देना चाहता हूं बहुत छोटे, और एक हम उम्र साथी के हैसियत से, और दुनिया में बहुत कुछ घूम फिर कर पढ़ कर गौर करके तजुर्बे जो हो रहे हैं उसके रोशनी। इस जमाने में मुसलमानों में इज्तिमाई काम करना, अल्लाह अल्लाह जो कर ले जाएगा इंशाअल्लाह वली कामिल बन जाएगा। इसलिए कि जुड़ना और जोड़ना ये दो काम हैं जिनसे इज्तिमाई काम कामयाब होता है, और हम सबको जो दोनों काम आते हों इतनी नेक गुमानी मैं कोशिश के बावजूद नहीं कर पाऊंगा। हम में से बात से जुड़ना आता होगा मगर जोड़ना नहीं आता होगा, और हम में से बात से जोड़ना आता होगा मगर खुद जोड़ना नहीं आता होगा, और इज्तिमाई काम बगैर इन दोनों के सलीके के नहीं होना होता। हद यह है कि अल्लाह ताला के रसूल के अखलाक कैसे थे, गौर फरमाइए जरा, इस आसमान के नीचे उनसे ज्यादा अच्छे अखलाक वाला कोई पैदा हुआ है, उनसे ज्यादा इखलास वाला, उनसे ज्यादा दूसरों को अकोमोडेट करने और बर्दाश्त करने वाला, उनसे ज्यादा गलतियों को नहीं साजिशों को माफ करने वाला। जिंदगी भर सबसे बड़े दुश्मन को जिसने अपने आखिर वक्त उसके आखिर वक्त में अपना कुर्ता भेज दिया, उससे ज्यादा अखलाक वाला कौन है? अजाब देने वाले फरिश्तों को जिसने अल्लाह की मिन्नत समाजत करके वापस करा दिया हो ताइफ की वादी में, वो कैसा हो? मगर उससे भी अल्लाह ताला ने साफ साफ कहा, उनसे भी साफ साफ कहा, अबिमा रहमति मिनल्लाह लिंत लहुम वलो कुंत फज्जन गलीज अलकल्ब लनफज्जु मिन हौलिक। अल्लाह का खास प्यार है मोहम्मद तुम पर कि तुम्हारे अंदर नरमी आ गई, नरमी आ गई, तुम नरम बन गए। वलो कुंत फज्जन गलीज अलकल्ब, अगर तुम सख्त मिजाज होते और कट्टर किस्म का तुम्हारा दिल होता, लनफज्जु मिन हौलिक, तो ये सब लोग तुम्हारा साथ छोड़ के भाग जाते। बहुत समझिए, ये इशारा किया है कि अगर जुड़ना चाहते हो तो नरमी बढ़ाओ, जोड़ना चाहते हो तो उसूल बताया, यानी तुम्हारा इखलास, तुम्हारा तकवा, तुम्हारा तवक्कुल, इन सब से कोई नहीं जुड़ेगा, जुड़ेंगे तुम्हारी नरमी से लोग। ये मैनेजमेंट का उसूल सिखाया, ये लीडरशिप का एक खास क्वालिटी की तरफ इशारा किया अल्लाह ताला ने, के नर्म मिजाज बनना पड़ता है तभी सबको जोड़कर साथ चल पड़ता। जितना काम फैलता है उतने ही मसाइल भी बढ़ते हैं, और जो बरकत इज्तिमाइयत और इत्तेहाद में है वो हम सब जानते हैं अकेले अकेलेपन में नहीं है। हम ये चाहें कि सबका मिजाज एक हो जाए तो ऐसा ना हुआ है ना होगा।
मिजाजों का फर्क तो अलग अलग रहेगा, लेकिन मिजाजों अलग अलग मिजाज वाले एक दूसरे के साथ क्या बर्ताव करें, इसी से इत्तेहाद पैदा होता है। अगर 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 हर आदमी किसी तरह इतनी कुर्बानी दे सकता है कि बदगुमानी न करे, किसी दूसरे की रिवायत पर भरोसा न करे, और आमने सामने बात हो, पीठ पीछे कोई बात ना हो, तो सारे दरवाजे बंद। पूरे हुजरात में सारे दरवाजे बंद किए गए हैं। जितने आपस में गलतफहमी पैदा होने के दरवाजे होते हैं वो सब एक एक करके बंद किए हैं अल्लाह ने सूरह हुजरात। जिसको इज्तिमाई काम करना हो वो सूरह हुजरात पर अमल कर ले, इज्तिमाई काम कर लेगा। जो सूरह हुजरात पर अमल नहीं कर पाएगा, जो गीबत नहीं छोड़ेगा, वो इज्तिमाई काम नहीं कर सकता। जो एक दूसरे की कमजोरियां ढूंढना नहीं छोड़ेगा, वो इज्तिमाई काम नहीं कर सकता। ये सब ही चीजें हैं जो मना की गई सूरह हुजरात। आदाब बताए गए हैं इज्तिमाईयात। कोई इत्तला किसी को किसी के बारे में मिले और वो उस पर फौरन यकीन कर ले, ऐसा हम सब से होता है। हकीमुल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह का तो उसूल था कि कोई शख्स किसी दूसरे के बारे में अगर कोई बात कहता तो फौरन ये पूछते कि आपका कयाम कितना है। अगर वो कहते कि दो दिन है, तो हज़रत कोशिश करते कि उन साहब को उसी दो दिन के अंदर बुलवा ले। और अगर वो कहते कि मैं तो वापस जाऊंगा, तो फरमाते कि ये कागज, ये जवाबी खत है, इस पर अपना खत पता लिख दीजिए अपने हाथ से। और उन साहब को बुलवाते, उनसे पूछते कि किस तारीख में आप आ सकते हैं, और उसी तारीख में इनको भी बुला लेते अपने खर्चे से, चाहे मामूली सी बात बताता। और उसके बाद तन्हाई बिठाते और कहते कि भाई एक बात आपने नकल की थी कि इन्होंने ये कहा, अब जरा इनके सामने फरमा दीजिए। तो अक्सर ऐसे ही होता था कि वो पैर पकड़ लेता था कि अगर ये करवाइए, वो 99% तो मसला यही है। हर ये होता हो होता हुई कि एक मरतबा उनकी अहलिया मुकर्रमा शिकायत कर दी हजरत से घर में सफाई करने वाली औरत की। क्या कहते हैं आप लोग उसको? वो और कुछ जो इंडिया में जो होता है, वो जो सफाई करने वाली औरत आती है उसकी शिकायत कर दी बेगम ने हजरत थानवी की अहलिया मुकर्रमा ने। हजरत ने फरमाया कल जब वो आएगी तब मुझे याद दिलाना। नाराज हो गई बीवी कि आप मुझे इतना जलील करेंगे कि उसके सामने तहकीक करेंगे। फरमाया तुम भी अल्लाह की बंदी हो, भी अल्लाह की। मैं नहीं मान सकता, मैं बिल्कुल नहीं मान सकता जब तक मैं तहकीक करूं। कभी दो बीवियों को साथ लेकर चले हो हजरत हकीम अल्लाह। ये जो ये उसूल है इस्तेमालियात के, इसी में झगड़े पैदा होते हैं। झगड़े कहीं और बाहर से नहीं आते, कोई साजिशें नहीं होती हमारे दरमियान फूट डालने के। हम दरअसल कभी गीबत करते हैं तो इख्तलाफ पैदा होता है, कभी बदगुमानी करते हैं तो इख्तलाफ पैदा होता है, कभी हसद करते हैं तो इख्तलाफ पैदा होता है, कभी अपनी कामयाबी के दावे करते हैं तो इख्तलाफ पैदा होता है। जहां उसूल तोड़ेंगे हम इख्तलाफ पैदा हो, और जहां इमाम के पीछे मुक्तदी बन के जैसे खड़े हो गए उस तरह अगर चला, हमको इज्तिमाइयात के सबक किसी और से सीखने की जरूरत है। क्या बेहतरीन तरीका सिखाया है अल्लाह ने, पांच वक्त हमको इज्तिमाइयात सिखाई जाती है और दुनिया में सबसे ज्यादा लोने वाली उम्मत हम। ऐसी इज्तिमाइयात दुनिया में कहीं है? हिंदुस्तान में हिंदुओं का एक मिशन चल रहा है, सबसे मजबूत मिशन है गायत्री परिवार। 10 करोड़ फॉलोअर्स हैं उनके, और हिंदुस्तान के अलावा नॉर्थ अमेरिका वगैरह में बहुत फैल गया। अभी उन्होंने अपने कारकुनों को बुलाया था मौत पर बैत करने के लिए, मौत पर बैत करने के लिए। तो 2 करोड़ लोग जमा हुए थे जिन्होंने मौत पर बैत की। बहुत ही डिसिप्लिन ऑर्गेनाइजेशन है, मैं बहुत करीब से उनको जानता हूं।
उनके जो हेड हैं इस वक्त वो आए हमारे यहां, हमने उनको एक फंक्शन में बुलाया। जोहर की नमाज के वक्त बीच में पड़ा, फंक्शन के बीच में खाना और जोहर की नमाज के वक्त रखा गया था, तो हम लोगों ने जहां पर फंक्शन था वहीं पर मैदान में पार्क में नमाज व जमात का इंतजाम किया था। हालांकि थोड़े फासले पर मस्जिद थी, लेकिन हम लोगों ने हिकमत के तौर पर वही नमाज रखी थी कि हमारे जितने भी नॉन मुस्लिम मेहमान ये नमाज व जमात को देखे। तो नमाज व जमात पढ़कर हम लोग जब आए और दूसरा सेशन शुरू हुआ, तो वो जो हेड थे उनकी पूरी तकरीर इसी सामूहिक प्रार्थना पे हुई। पूरी तकरीर उन्होंने सिर्फ ये कहा कि ये जो आपने अभी सामूहिक प्रार्थना की है, बाजमात नमाज पढ़ी है, मैं बागौर से देख रहा था कि ये तो पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर देने वाली कौम को चंद महीनों में तैयार कर दे। क्या आप लोग सिर्फ आपी लोग पढ़ते हैं और दुनिया के मुसलमान इस तरह नमाज नहीं पढ़ते? नमाज जमात तो वो बाजमात तो वो चीज है, लेकिन हम लोगों का मसला यह है कि रह गई रस्म अज़ां, रूहे बिलाली न रहे, कि बस जमात से नमाज को बाहर नहीं ले जाते उसके इशारों और उसके फायदों को। वरना वहां एक इमाम के पीछे सबको मतकबी बनाया गया और ऐसी इज्तिमाइयत सिखाई गई कि हमारा दिल चाह रहा है कि लंबी नमाज पढ़े, लेकिन इमाम ने मुख्तसर पढ़ दी। तो अब लंबी नमाज पढ़ने का कोई जवाब नहीं है, अगर आप खड़े रह गए रुकू में लेट हो गए तो नमाज ही नहीं होगी आपकी। इमाम तवील पढ़ रहा है तो हम तवील, इमाम मुख्तसर पढ़ रहा है तो हम मुख्तसर, तीन बार तस्बीह पढ़ रहा है तो तीन बार, पांच बार पढ़ रहा है तो पांच बार, जो कुछ है वो इमाम के पीछे हम खड़े। लेकिन इमाम मासूम नहीं है, इमाम से भी गलती हो सकती है। तो इमाम से अगर गलती होती है तो क्या करता है मुख्तरी, मजमून लिखता है, पोस्टर निकालता है, कोई ग्रुप बनाता है कमी सोसाइटी में, कोई तोड़ तो फो करता है, कोई कन्वेंशन करता है, सिर्फ कहता है सुभान अल्लाह, इतना सा कहता है। इमाम को जब ये इमाम से मतलब सुभान अल्लाह कहने का मतलब क्या है, मुक्तदी ये याद दिला रहा है कि गलतियों से पाक इमाम साहब सिर्फ अल्लाह है, गलती हर एक से हो सकती। जैसे ये जुमला इमाम के कान में पड़ता है, जो कोई मुझे कह रहा है कि गलतियों से पाक सिर्फ अल्लाह है, तो फौरन इमाम अब रिवाइज करता है कि मुझसे कोई गलती हुई जरूर है, वरना इस वक्त ये अधिक याद दिलाने की क्या जरूरत है। और जैसे ही इमाम ये ढूंढने निकलता है कि मुझसे क्या गलती हुई, फौरन फाइंड आउट कर लेता है कि हाँ मुझसे फला गलती। ये इंसान की मिजाज है, अपनी गलती अगर खुद ढूंढने निकले तो एक मिनट में ढूंढ लेगा, ज्यादा देर नहीं लगेगी, और खुद तलाश करने पर राजी ना हो तो सारी सोसाइटी मिलकर गलती बताए नहीं मानेगा। आदमी अपनी गलती अगर माने तो चाहे इमाम हो, लेकिन फौरन तलाश कर लेता है कि हाँ मुझसे गलती हुई, और फिर क्या करता है, सबके सामने दो रकत दो सजदे बढ़ाकर अल्लाह से माफी मांगता है कि अल्लाह मुझसे गलती हुई माफ करते। अब मुक्तदी क्या ये कहते हैं कि इमाम साहब गलती आपसे हुई है सजदे आप कीजिए, हम क्यों करें? हमारे यहां तो नहीं कहते, आप क्या नहीं। हालांकि मुक्तदी ये कह सकते थे, मुक्तदी कहते हैं कि भैया गलती आपसे हुई है हमसे क्या मतलब, हम क्यों माफी मांगे। अगर आजकल की जो कमेटियों की पॉलिटिक्स होती है अगर उसके हिसाब से आप चले तो मुक्तदी ये कह सकते हैं कि आप कीजिए, आप भुगतिए आपकी गलती है, सजा आपको मिलनी चाहिए, लाजपुर में आप रुसवा होनी चाहिए, आपने अकाउंट्स में गलती की, हम क्यों। लेकिन नहीं, पूरी मस्जिद इमाम से कहती है कि इमाम साहब गलती आज से हुई, हम सब आपके पीछे अल्लाह से माफी मांगते हैं, हम सब साथ हैं और आपकी कदा नहीं छोड़ेंगे। गलती इंसान से होती है इसलिए कि गलतियों से पाक सिर्फ अल्लाह है सुभान अल्लाह। गलती आज से हुई कोई बड़ी बात नहीं, आप भी माफी मांग रहे हैं, हम सब भी माफी मांगते, चलिए इमामत आपके कायम है। क्या खूबसूरत तरीका सिखाया है इज्तिमाइयत का, एक दूसरे की गलती की इस्लाह करने का, ना किसी को रुसवा करना, ना किसी को बदनाम करना, कुछ करना। गलती हो गई, सब खत्म हो गया, सजदे सहव हो गया, नमाज मुकम्मल हो गई, कमी पूरी हो गई, गलती माफ हो गई, गुनाह माफ हो गया, न ये नाराज न वो नाराज, न बाद में कोई तस्करा करता, कुछ भी नहीं होता। और इसमें और अजीब अहकाम है शरीयत के, जहां बहुत बड़ी जमात हो
बैठे हैं, अगर पूछिए मसला कि जहां बहुत बड़ी जमात हो, ईद की जमात हो, इमाम से अगर गलती हो जाए तो सज्जद साहब माफ, तो भाई सही कहा जाता है कि सज्जद साहब ने सजा, क्यों? इसलिए कि इतने बड़े मजमे में कंफ्यूजन फैल जाएगा कि ये क्या हो रहा है, सलाम अलैकुम अल्लाह अकबर, पीछे देख नहीं पाएंगे लोग इमाम को। तो गलती के साथ नमाज कबूल है अल्लाह को, लेकिन उम्मत में इंतजार गवारा नहीं। गौर कीजिए, गलती के साथ नमाज अल्लाह को गवारा है, लेकिन उम्मत में कंफ्यूजन गवारा नहीं। ये नहीं फैलना चाहिए। अगर ये इशारे हम लोग लेके चले तो कोई इख्तलाफ ही ना पैदा हो, और हो इख्तलाफ तो फौरन मसला हल हो जाए। तो एक मेरी गुजारिश है, अल्लाह नजर बस से बचाए। मैं लाजपुर जब से गया हूं, मैं यही दुआ मांगता हूं कि अल्लाह वहां की कोशिशों को नजर बस से बचाए। इसलिए कि जो कुछ मैंने वहां देखा, मैं तो वहां ये तक भी कह के आया हूं, कई लोग जो वहां मौजूद थे, आप भी थे, हम भाई थे, मैंने वहां कहा था कि क्या कम से कम एक गुजरात स्टेट के लिए, स्टेट के लिए एक आइडियल इस्लामी बस्ती नहीं बसा सकते आप लाजपुर में? अल्लामा सैयद सलमान अजमी रहमतुल्लाह अलैह का जुमला है कि समंदर में हरकत देना मुश्किल है, हौज में हरकत देना आसान है। एक छोटे से हौज में हरकत देना आसान है, एक छोटे से गांव को एक मॉडल टाउन के तौर पर बसाना, जहां चारों तरफ ये खबर फैले कि ऐसे होते हैं मुसलमान, अगर वहां ये खबर जाने वाले को मिली कि यहां ये इख्तिलाफ है, यहां ये दो ग्रुप है, यहां दो कमेटियां हैं, यहां दो राय है, और जगह जगह गली गली चर्चे उसके हुए, तो इससे तो हम इस्लाम को बदनाम ही करेंगे। यानी मस्जिद के नाम पर इस्लाम बदनाम हो, ये किसको गवारा हो, ये किसको गवारा हो? बाद वक्त से एक बहुत अहम बात इसके मैं जा रहा हूं हजरत उलमा की मौजूदगी में, बाद वक्त राय सही होती है मगर उस पर अमल करने से नुकसान ज्यादा होगा, फायदा कम होगा। तो शरीयत का मसला यह है कि उस सही राय के बावजूद अमल मत करो। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तमन्ना थी कि ये खाने काबा जो बना हुआ है इस वक्त, जो उसका नक्शा है, इसमें आप जानते हैं हकीम का हिस्सा जो बाहर है, ये तो अंदर ही था पहले, ये पहले अंदर था, काबा पूरा इतना चौड़ा था, ये हकीम काबे का अंदर खाने काबा का जुज था, घर का, उस बैतुल्लाह का, उस इमारत का। ये तो कुरैश ने सैराब के बाद जब वो मुनहकिम हो गया, दोबारा इसको बनाना शुरू किया, तो वो इतना ही बना सके, इतना ही उनके पास जमा हो सका, और बाकी जगह छूट गई इस इरादे से, इस प्रोग्राम से कि आइंदा बनाएंगे। अल्लाह के रसूल की तमन्ना थी कि मैं दुनिया से जाने से पहले इस खाने काबा को अपने जद्द अमजद सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पुराने नक्शे के मुताबिक असरनो तामीर कर दूं। ये आपकी तमन्ना थी, आपकी राय थी, लेकिन आपने फैसला क्या किया कि अरब अभी अभी शिर्क से निकले हैं फतह मक्का के बाद, अगर मैं फौरन काबे को मुनज्जिम करना शुरू कर दूंगा तो ये लोग समझ नहीं पाएंगे मेरे मकसद को, और ये शोर मचा देंगे कि मोहम्मद ने इब्राहिमी किबले को मुनज्जिम कर दिया, इब्राहिमी काबे को। इसलिए अगर कि मेरी राय वही है, लेकिन कौम में चूंकि अभी बर्दाश्त की सलाहियत नहीं है, इतनी समझ नहीं पैदा हुई, इतनी तरबियत नहीं हुई, इसलिए मैं इस काम को नहीं करूंगा। उसूल मिला, उसूल ये मिला कि राय आपकी सही है, लेकिन उस राय से बस्ती में इख्तिलाफ पैदा होगा या इत्तेहाद? अगर वो सही राय भी है तब भी जिस राय से इत्तेहाद पैदा हो, जुलाइर मसूद का जुमला है कि जिस जो मारूफ उम्मत को तोड़ दे वो मारूफ नहीं है, मुनकर है। जिस मारूफ से उम्मत में इंतशार पैदा हो जाए वो मारूफ नहीं है, वो मुनकर है। गौर फरमाइए इशारों पर, बड़ी मुश्किल से ये उम्मत बनी थी, इस उम्मत को तोड़ देने वाला कोई जबोल हमारे मुंह से कभी ना निकले, कोई काम हमारे हमसे ऐसा ना हो, बड़ी मुश्किल से उम्मत बनी। और छोटी सी बस्ती के अंदर आप हजरात यहां से अपना पूरा दबाव डाल दीजिए, और यहां यहां भी अल्लाह करे कि आपके दरमियान उसी तरह का इत्तेहाद कायम रहे जिस तरह का इत्तेहाद की तमन्ना है हर एक को।
और ये यकीनन किसी एक, यानी अगर कोई बहुत ज्यादा अपनी राय पे इसरार कर रहा है, दूसरा भी इसरार कर रहा है, तो इस रस्ते कशी में रस्सी टूट जाएगी। एक को तो ढील छोड़ देनी पड़े, एक को तो पीछे हट जाना पड़ेगा, एक को दब जाना पड़ेगा, और जो दब जाएगा मन तड़क अल मुरा वहुआ मुहक्कुन कुंत लहू शफीअन यौम अल-क़ियामा। जो शख्स बहस मुबाहसा इख्तिलाफ और झगड़े को हक पर होने के बावजूद छोड़ दे, हुज़ूर फरमाते हैं मैं क़यामत के दिन शफात करके रहूंगा। कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है। तो आदमी ये नियत करे, अल्लाह से कहे, किसी से ना कहे कि हक पर मैं हूं लेकिन मैं झगड़ा नहीं करूंगा, इसलिए कि मुझे रोज़े महशर आपकी शफाअत की जरूरत पड़ेगी। इस नियत से कर दिया कि उस दिन काम आ जाएगी आपकी शफाअत। आज जरा सा मसला अगर मैं तो जरा सा हार मान गया तो क्या है। एक तो ये मेरा मशवरा है, गुजारिश है, अल्लाह करे कि इसका फायदा हो, किसी कीमत पर इख्तिलाफ ना पैदा होने। और बड़ा वो है जो इख्तिलाफ पैदा होने के रास्ते बंद कर दे, हाथ जोड़ ले, पैर पकड़ ले, माफी मांग ले, बड़ा वो है, वही बड़ा है। दूसरा मशवरा और दूसरी गुजारिश ये है कि हुकूक दर्जा बदर्जा जितने हैं सबके अदा करने की नियत कीजिए। इंसान के ऊपर अपनी जात का हक है, इंसान के ऊपर अपने माँ बाप का हक है, इंसान के ऊपर अपने बीवी बच्चों का हक है, इंसान पर अपने दूसरे रिश्तेदारों का हक है, इंसान के ऊपर अपने पड़ोसियों का हक है, इंसान पर अपने गांव का हक है, अपने मोहल्ले का हक है, फिर आगे बढ़कर उसके जिले का हक है, और आगे बढ़कर उसके स्टेट का हक है, और आगे बढ़कर उसके मुल्क का हक है, उसकी उम्मत का हक है, और पूरी इस्लामी बिरादरी और पूरी इंसानी बिरादरी का हक है। सलात व सलाम हो सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। किसी एक हक की अदायगी दूसरे हक की अदायगी से रुकावट नहीं बनी आपके। ये अजीब गरीब अजीब कामयाबी मिली है, वरना आमतौर पर आदमी अगर घर वालों के हक ज्यादा अदा करने लगते हैं तो पड़ोसियों का हक, रिश्तेदारों का हक कम हो जाता है। अगर पड़ोसियों में लगता है घरवालों का हक में कोताही हो जाती, अगर गांव में लगता है तो उम्मत के हक में कोताही हो जाती। हमें नमूना सामने रखा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं ये इशारा इसलिए इस तरफ कर रहा हूं कि अब तो मुल्क के मुल्क, अब तो ग्लोबल विलेज पूरी दुनिया बनती जा रही है। अगर हर गांव के लोगों ने अपनी तवज्जो को सिर्फ अपने गांव तक महदूद रखा तो मुझे ये कहने दीजिए कि लाजपुर की किस्मत के फैसले लाजपुर में बैठकर नहीं होते, अब दिल्ली में होते। इसलिए आपको लाजपुर के हालात को दुरुस्त करने के साथ साथ पूरे मुल्क के पॉलिटिकल और एजुकेशनल पूरे माहौल पर भी थोड़ी थोड़ी प्रोपोर्शनली निगाह रखनी हो। मेरी बात वाजिब हो पाई? मैं अपनी बात कह पाया नहीं, और आप में सलाहियत है इसलिए कह रहा हूं, आप कर सकते हैं इसलिए कर रहा हूं। अगर मुझे ये उम्मीद ना होती तो मैं कभी ना कहता, क्योंकि ये मैं महसूस कर रहा हूं कि हिंदुस्तान में जब हर सूबे में जाना होता है तो हर सूबों की खूबियां और हर सूबे की कमजोरियां सामने आती हैं। क्या मैं ये कहने की इजाजत मुझे मिलेगी कि मैं ये महसूस करता हूं कि जो रोल होना चाहिए मुल्क के हालात पर निगाह रखने के सिलसिले में अहले गुजरात का, वो रोल अभी तक नहीं हुआ। हालांकि मदारिस और मसाजिद के तावन में जो रोल अहले गुजरात का है शायद ही उसके बराबर कोई और हो। लेकिन एक गोशा है जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहता हूं, इन सारी कोशिशों को जारी रखते हुए इसमें से कोई कम नहीं होगी, लेकिन एक जोश बढ़ाना चाहता हूं आपके ऊपर और आपको अहल पाता हूं आपके कंधों को, इसलिए कह रहा हूं पूरे मुल्क के जो हालात हैं वो हालात अगर बेहतर होंगे तो आपकी लाजपुर की सारी कोशिशें इंशाल्लाह महफूज रहेंगी। वरना मुल्क में आग लगा, अभी क्या हुआ गुजरात में, आग तो कहीं और से लगाई गई, आग तो गुजरात में लगवाई गई, दिल्ली में बैठकर लगवाई गई। ये बात बहुत वाजे हो जानी चाहिए,
मुझे इसके कहने में कोई इंतजार नहीं है कि आप गुजरात में दिल्ली में बैठकर लगवाएंगे, क्योंकि दिल्ली से ये सिग्नल गया कि हर स्टेट में हम हार रहे हैं, इस स्टेट में इलेक्शन जीतना है, डू और डाई, कुछ भी करो, ऑल इज राइट इन लव एंड माइट। इसलिए तुमको इलेक्शन जीत के देना है, तुम पर धब्बा नहीं आने देंगे हम, ये हमारी जिम्मेदारी। तुमको हम पूरी तरह प्रोटेक्शन देंगे, तुम जिनोसाइड करो, एक ऐसा जिनोसाइड करो जिसके बाद इलेक्शन हम जीत सकें। मैं दिल्ली में बैठे किसी ने कहा, जिसके पॉलिटिकल कैरियर स्टेक पर लगा हुआ था, उस आदमी ने यह बात कही, जो मुल्क का इस वक्त नंबर दो का लीडर है, उसने उसका पूरा पॉलिटिकल सर्वाइवल का मसला था। इसलिए उसके अपने पार्लियामेंट्री सीट के जो असेंबली सेगमेंट्स थे उसमें से तीन हार चुकी थी वो उसकी पार्टी, तो उसको तो राज्य में नवाज बिल्कुल साफ दिखाई पड़ रही थी कि अगर अगर एक नॉर्मल मूड में लोगों ने वोट दिया तो वो वोट हमारे खिलाफ जाएगा। इसलिए लोगों को जूनी कैफियत में मुबतला कर दो ताकि एट द टाइम ऑफ कास्टिंग देयर वोट उनको सिर्फ ये महसूस होना चाहिए कि हम हिंदू हैं और हिंदुइज्म खतरे में है। ये प्लानिंग दिल्ली से हुई। अब सोचिए कि पूरे गुजरात में कितने मदरसे, कितने मस्जिदें, कितने कितने उलमा, कितने नौजवान, कितना कारोबार, कितनी दुकानें, कितनी सड़कें, कितनी दरगाहें, क्या क्या तबाह हुई। तो मैं चूंकि ये बात अल्लाह का शुक्र है गुजरात में कहने को मुझे मौका मिला, और गुजरात जिस तरह मुझे गुजरात से मोहब्बत है वैसे गुजरात को मुझसे मोहब्बत, मैंने बहुत खुलकर वहां बातें की और बड़े बड़े उलमा ने रोते हुए कबूल किया कि वाकई ये गलतियां हमसे हुई। मसलन एक गुजरात के अपने पॉलिटिकल सिनारियों में भी गुजराती मुसलमानों का कोई खास किरदार नहीं था। मैं तो आगे बढ़कर मुल्क के नेशनल सियासी मंजरनामे पर आपका असर देखना चाहता हूं और पूरे मुल्क के हालात पर आप कैसे कर सकते हैं, ये तो आपको तफसील से तब बताया जाएगा जब आप खुद पूछेंगे कि हम क्या कर सकते हैं, क्या क्या हो सकता है। मुल्क में जो जो जबरदस्त कोशिशें हो रही हैं उसमें आपका हिस्सा होना चाहिए, वो भी आपके एजेंडे में हिस्सा होना चाहिए। अगर आपने सिर्फ अपने गांव तक अपना को महदूद रखा तो मुझे तो ये भी डर है अल्लाह ना करे कि गांव की वो कोशिशें भी बहुत दिन तक सलामत नहीं रह पाएंगी। इसलिए वहां का स्ट्रक्चर पॉलिटिकल ठीक होना चाहिए। ये बात नहीं कह रहा हूं दूसरी पार्टी अगर आ जाएगी तो वो बहुत खिलाफत राशिदा कायम कर देगी, लेकिन इतना जरूर है कि कुछ कम बुराई, कुछ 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 काम करने के कुछ मौके और मिल जाएंगे। वरना खुद लाजपुर में तो कुछ मैं आज देखकर हालात आया हूं, खुद मुसलमानों में क्या कैफियत हो रही है, डिप्रेशन की कैफियत क्या है और उसके नतीजे में कुछ मुसलमान कौन सी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो जा वो अजीब हो गई। खुद लाजपुर का किस्सा आज मुझसे ज्यादा वाकिफ है, ये मैं कहीं और की बात नहीं कर रहा हूं। क्या आप गवारा करेंगे कि हमारी बस्ती और गांव में जहां आप सब कुछ तन मन धन लगा रहे हैं वहां के खुद मुसलमान बीजेपी ज्वाइन कर लें, क्या ये बात पसंद होगी किसी को, और ये क्यों हो रहा है, लैक ऑफ पॉलिटिकल अवेयरनेस की वजह से। और मुझे बिल्कुल कहने की इजाजत दीजिए, जिस तरह नमाज पढ़ना हमारी जिम्मेदारी है, खुशू वाली नमाज पढ़ना हमारी जिम्मेदारी, और अल्लाह से ताल्लुक के लिए हमको अपने मामूलात की पाबंदी लाजमी है, उसी तरह उम्मत के इज्तिमाई मामलात के सिलसिले में अपनी जान और माल और फिक्र और अक्ल को खपाना भी हमारी जिम्मेदारी है। और जहां ऐसी इज्तिमाईत हो वहां तो काम ज्यादा आसान हो जाता है कि हम क्या करें, हम किस तरह आप अपनी गाढ़ी कमाई को किस तरह खर्च करें, कि आप लाजपुर की भी खिदमत करें और लाजपुर को बाहर के हमलों से महफूज भी करें, वरना यह ना हो कि आप सब कुछ वहां पर पूल करते रहें अपने रिसोर्सेस और एक आदमी चले और सब तबाह, यह गलती नहीं होनी चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि मैंने ये कहकर यानी ये अंदाजा करके उम्मीद करके सही किया है कि नहीं कि आप इससे कदर करेंगे और आप इस पर खुलकर आपस में बात करेंगे, क्योंकि जब तक आप पूरे मुल्क के मामलात में अपना
जो वाजिबी रोल है वो नहीं अदा करेंगे तो अपने गांव की तमन्नाएं भी आपकी पूरी रहेंगी, सलामत रहेंगी, ये कहना बहुत मुश्किल है। इसलिए कि अब जो सूरत हाल है, पहले इतना ज्यादा मसला नेशनल लेवल पर नहीं हुआ करता था, मसाइल लोकल थे और सोल्यूशन भी लोकल था, लेकिन अब नहीं, अब तो नेशनल और उससे आगे बढ़कर इंटरनेशनल हो गया। इसलिए कम से कम वहां आगे आने वाले जो चंद महीने हैं हिंदुस्तान में, कई स्टेट्स के इलेक्शन होने वाले और उसके बाद बताए लोकसभा पार्लियामेंट के इलेक्शन भी होंगे और हो सकता है दोनों को साथ कर लिया जाए, बहुत क्रूशल इलेक्शन है, बहुत ही अहम मसला है, तो उसके लिए भी आप हजरात फिक्र करें, आप ऐसे मशवरा करें कि आप क्या कर सकते हैं, और जो लोग वहां पर मुख्तलिफ मैदानों में काम कर रहे हैं उनसे रब्ता कायम करें कि हम किस तरह आपकी मदद कर सकते हैं, वरना अल्लाह का शुक्र है एक तो बात हुई गुजरात में जो कुछ हुआ उसके नतीजे में पहली मरतबा गुजरात के मुसलमानों ने इतनी बड़ी तादाद में वोटिंग की है पिछले इलेक्शन, पहली मरतबा, वरना वहां वोट देने को कोई न दीनी जिम्मेदारी समझा जाता था और न दुनिया भी, लोग समझते थे इससे हमसे क्या मतलब, और हर शख्स अपने आप को बहुत महफूज समझता था कि हमारे यहां कुछ नहीं होगा, हमारी तो उनकी भाषा भी एक है, लेकिन जो वहां हुआ वो कहीं नहीं हुआ, तो इसलिए अब तो इस गलतफहमी का कोई जवाब नहीं है, कोई जवाब नहीं। ये दो मशवरे मैंने दिए हैं, अल्लाह ताला आपके अंदर इत्तेहाद को और बढ़ाए और कोई गलती हम में से किसी से ऐसी ना हो जो इस इत्तेहाद को तोड़ दे, जितनी आप मुत्तहिद होकर ये कोशिश करेंगे उतनी ही बरकतें इंशाल्लाह उसकी वहां देखेंगे। और दूसरी चीज ये दूसरा मशवरा ये दिया है बिल्कुल प्रैक्टिकल कि लाजपुर के हकूक अदा करने के साथ साथ अपने मुल्क और इस पूरी मिल्लत पर भी निगाह रखें जिसके हम सब एक जुज हैं, पवस्ता रहे शजर से उम्मीद बहार रख, अगर पेड़ अगर दरख से शजर से वाबस्ता रहेंगे तो कभी ना कभी बहार आ जाएगी, लेकिन अगर पत्ती पेड़ से अलग हो गई तो फिर बहार पत्ती पर कभी नहीं आएगी। अल्लाह ताला इस मिल्लत से अपने को वाबस्ता रखने की हम सबको तौफीक अता फरमाए और हुकूक दर्जा बदर्जा सबके अदा करें। मैं कतन में नहीं कह रहा हूं कि गांव की तरफ तवज्जो कम कर दें, हरगिज नहीं, उसको और बढ़ाएं, लेकिन बालाकुन के अर्जानी हनूज अपना भाव और बढ़ाओ, अभी रेट कम लगाए हैं तुमने, उसके मिसबाक ये अर्ज कर रहा हूं कि उसके साथ साथ मुल्क के जो एजुकेशनल जरूरियात हैं और पोलिटिकल जरूरियात हैं इन दोनों पर निगाह रखें। मैंने एजुकेशनल ग्लव बोल दिया है इसलिए मैं इसकी थोड़ी सी तशरीह कर दूं, जमाने के हालात अब तकरीबन ये लाजिम कर रहे हैं हमारे ऊपर कि ये दीनी और दुनियावी तालीम के ये दोनों धारे अलग अलग बह रहे हैं, इनको इस तरह मिलाया जाए कि अल्लाह का रंग गालिब रहे। दीनी तालीम कुरान हदीस फिकह की जो तालीम के मदारिस में होती है ये और आला मयार के साथ हो, दीनी मदरसे के अंदर हो, मदरसों ही का मिजाज और रंग और कालब हो, उसी के अंदर रहते हुए वो उलूम भी पढ़ा दिए जाए जिनको सेक्युलर या मॉडर्न सब्जेक्ट्स कहा जाता है, वो भी पढ़ाए जाए ताकि ऐसे उलमा तैयार हों जो इन सब्जेक्ट्स को पढ़ने के बाद मुल्क की और मिल्लत की क़यादत कर सकें, रहनुमाई कर सकें। ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं हम कि अगर हमने ऐसे रहनुमा तैयार न किए तो आगे आने वाली नस्लों को इस्लाम पर कायम रखना हिंदुस्तान में बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा और चैलेंजेस का मुकाबला करना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। इसलिए ये दो तीन मशवरे हैं जो मैंने अभी अर्ज किए, अल्लाह तबारक व तआला इसमें बरकत अता फरमाए, खैर मुकद्दर फरमाए और इसका फायदा आप हजरात पूरी तरह उठाएं, मुझे भी इसका नफा पहुंचे, इसकी दुआ फरमाइएगा। वो आखिर दावाना हम अल्हम्दुलिल्लाह वैसे वो आपने ये बात छेड़ी अच्छी बात कभी, क्योंकि अभी पॉलिटिक सिचुएशन लाइफ में ऐसा है कि पूरा गांव जो है दो हिस्सों में फंसे हो चुका है, अब यहाँ से हम किस लेवल या क्या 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 जाए यहाँ जिसे हम उनको इकट्ठा कर सकें, यानी तस्वीर जितनी हो चुकी है कि बजा है तो हम इंसान को नजर में आ रहा है, क्योंकि आप वहाँ तशरीफ ले जा चुके हैं और आपने हालात देखे भी हैं, तो हमारे लिए कोई मशवरा हो यहाँ से हम किस तरह। देखिए हम सबसे पहली बात तो ये है कि किसी की नीयत पर कोई शक नहीं करते, हमें
किसी की नियत पर शक करने का कोई हक नहीं। बाद लोग महसूस ये करते हैं कि ये एक पॉलिटिकल मूव के तौर पर वो समझते हैं कि ये करना जरूरी है, लेकिन इसके जो असरात तोड़ते हैं बहुत दूर तक तोड़ते हैं। ये तो वहां पर लोकल सतह पर इसको बैठकर देखना पड़ेगा कि वहां ऑल्टरनेटिव क्या क्या है, सीट कितनी बड़ी है, उसमें आबादी का तनासब क्या है, और कौन कौन सी कास्ट के नॉन मुस्लिम हिंदू वहां रहते हैं। जो कास्ट बेस्ड स्टडी है ये जरूरी है, ये देखना जरूरी है। तो उसमें जो लोअर कास्ट के शेड्यूल कास्ट के लोग हों, अगर उनको हम करीब कर सकें, उन पर खर्च करके उनको करीब कर सकें, तो पॉलिटिकल सिनारियो हर सीट का बदल सकता है। ये गलती आमतौर पर मुसलमानों से हुई है वहां, कि वहां उन्होंने लोअर कास्ट के हिंदुओं से कभी भी कोई कांटेक्ट नहीं किया, और इसी का गुस्सा निकाला था उन्होंने पिछले जेनोसाइड में। मैं इस बात को बहुत तफसील से गुजरात में, पूरे गुजरात के उलमा के सामने एक नशीब में कहा मैंने, हिम्मत करके, अल्लाह ताला हमको गुजार है जो लोगों ने इस बात को एडमिट किया कि ये वाकई हमसे गलती हुई, क्योंकि वहां ये गलती हुई है। मैंने पिछले हाजिरी में शायद इस बात को यहां पर कंट किया था किसी मजलिस में, ये गलती हुई है कि बड़े बड़े दारुल वहां हमारे कायम हुए, बड़ी खूबसूरत इमारतें उनकी बनी, उन्हीं दारुल की बिल्डिंग के नीचे और पीछे और दाएं और बाएं नालों के आसपास 10,000 हरिजन रहते हैं। उनको कभी हमने कपड़े का एक चिथड़ा नहीं दिया, उनको कभी हमने रोटी का एक टुकड़ा नहीं दिया, और वो ये देखते रहे कि 10-20 साल के अंदर फॉरेन करेंसी आने के नतीजे में इन मुसलमानों के इकोनॉमिक हालात कहां से कहां पहुंच गए, और वो खुद उन्हीं नालों में पले हैं, और वो ये देखते हैं कि गाड़ियां आ रही हैं, जा रही हैं, शानदार दावतें हो रही हैं, लेकिन किसी मौके पर भी कोई ईद बकरीद को किसी भी मौके पर भी उनको कुछ नहीं दिया गया। अक्सर जगह ये गलती थी, चुनाचे उनके दिल में गुस्सा भरा हुआ था, उसी गुस्से का एक्सप्लाइट करके इस्लाम दुश्मन ताकतों, मुस्लिम दुश्मन ताकतों ने, आरएसएस वगैरह ने उनको अंदर से उकसाया, उनको शराब पिलाई, उनको पैसे दिए, और उनसे ही कहा कि तुम मुसलमानों को मारो। इसलिए पूरे गुजरात के जेनोसाइड में जिन लोगों ने एक्चुअली जिन्होंने मर्डर किए, जिन्होंने वो सब कुछ किया, आप जानते हैं कि वो सब लोग वो शेड्यूल कास्ट के लोग थे, लोअर कास्ट के लोग थे। तो ये बेसिकली वो लोग हैं जिनको कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, जो इन पर खर्च कर देगा वो इनको इस्तेमाल कर सकता है। अगर हमने पहल की होती और हमने इनकी गुर्बत का ख्याल करके इन पर एहसान किया होता तो ये सब ना होता। अब वहां पर इस बात की कोशिश शुरू हुई है, इसलिए हमने मुख्तलिफ इलाकों से दलित लीडर्स को भी वहां भिजवाया, उन्होंने जाकर अपने दलितों को समझाना शुरू किया, तो शायद आने चल के हालात बदले, लेकिन असल तो काम लोकल लोगों को करना पड़ेगा। बाहर से जाने वाले एक हफ्ते का टूर करके वापस आ जाएंगे, लेकिन असल काम लोकल करना पड़ेगा कि उन अपने अपने गांव के, जिस तरह लाचू मैंने देखा कि जितने भी काम वेलफेयर के आप लोग कर रहे हैं माशाल्लाह, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं कर रहे हैं, बल्कि जैसे हॉस्पिटल मैंने देखा सबके लिए खुला हुआ, वाटर वर्क्स का आप काम वहां पर उठाए हुए हैं वो भी सबके लिए काम होगा, तो भाई सही है ना। तो ये जो काम है इसमें आप सिर्फ काम करके फायदा उन तक पहुंचा दें और उनकी मोहब्बत को अपनी तरफ न खींच सके, ये तो बहुत अधूरा काम हुआ। उनको फायदा भी पहुंचे और उसके बावजूद वो आपसे मोहब्बत न करें, तो इसके लिए तो इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, उनको बुलाना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा, उन पर एहसान करना पड़ेगा, उनको इज्जत देनी पड़ेगी। वो पैसे से भी ज्यादा इज्जत के मोहताज है, क्योंकि उनको पास बिठा के कोई खिलाता नहीं, आप अपने साथ खिलाइए उनको, फिर देखिए एक वक्त का खाना उनकी वफादारियों को बदल देगा। इसे कुछ हजारों साल से तरसे हुए हैं कि कोई बड़ा आदमी है, अल्लाह ही जाने कौन बड़ा है, लेकिन वो तो ये समझते हैं कि आप बहुत बड़े हैं और वो बहुत छोटे हैं। अगर एक एक थाली में आप उनके साथ खाना खा लूं तो कहां से कहां वो पहुंच जाए। तो वहां के जो सियासी मसाइल हैं ये तो वहीं के हजरात ही बैठकर उसको वहीं पर बैठकर हल कर सकते हैं, लेकिन मैंने उसका भी मशवरा दिया था कि इन लोगों से तोड़ न किया जाए, इसलिए कि अगर हमने जो लोग दूसरी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं अगर उनको अपने से दूर कर दिया तो वो मजीद और दूर हो जाएंगे, हवा उसी रुख पर चल रही है। तो अगर हमने फासले न बढ़ने दिए, बावजूद इसके कि राय हमारी अलग है और उनसे ज्यादा ताल्लुकात बनाए रखे,
तो कभी न कभी वक्त आएगा जब सियासी हवा बदलेगी तो वो महसूस करेंगे कि अब फायदा नहीं है उस किश्ती में सवार रहने से, वो अपनी किश्ती बदल लेंगे। और हिंदुस्तान में ये सुबह शाम हुआ करता है। और एक छोटी सी बात उसी पर माफ करना, मुझे अब माशाल्लाह कहने की मौजूद और माशाल्लाह वहाँ एक गलत फहमी ये चल रही है कि उस पार्टी को हमें तो वोट देना चाहिए जिससे हमारे गांव को ज्यादा फायदा हो रहा हो, जाहिर तौर पर रोड बना रहे हैं तो उनकी बात चाहे नेशनल लेवल पर कुछ हो रहा हो, हमें तो ये देखना चाहिए कि वहाँ में क्या क्या फायदे। ये आप ये बात है वहाँ से यहाँ धर्म में लोग लेकर आते हैं, अगर हम तो वहाँ जाके सही बात बता दें धर्म जी का वगैरह वगैरह, इस पर थोड़ी सी रोशनी बनने कर देखिए। समझाना पड़ेगा लोगों को कि प्रायोरिटीज क्या है हमारी, हमारी गांव की सड़क बन जाए ये प्रायोरिटी है या इस मुल्क में इस्लाम बाकी रहे ये प्रायोरिटी है। लोगों के दिल जज्बात के सामने जाना पड़ेगा, किस कीमत पर तुम सड़क बनवाना चाह रहे हो, कत्लेआम की कीमत पर, मस्जिदों को शहीद करने की कीमत पर, हिंदुस्तान को स्पेन बनाने की कीमत पर सड़क बन जाए, पहली बात। दूसरी बात ये कि ये पार्टी सड़क तो नहीं बनवा रही है, तो वर्ल्ड बैंक बनवा रहा है। ये क्या बकवास है, पढ़े लिखे लोग ऐसी बातें क्यों यकीन करते हैं। हिंदुस्तान तो इतना ज्यादा गुलाम हो चुका है इकोनॉमिकली कि टेलीफोन का या बिजली का एक खंभा भी वर्ल्ड बैंक की मदद के बगैर नहीं लग सकता, एक गली नहीं बनती वहां वर्ल्ड बैंक के बगैर। अब तो एजुकेशन, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर तीनों चीजों को वर्ल्ड बैंक अपने हाथ में, और वर्ल्ड बैंक की स्कीमें ये पूरे मुल्क में तो चल रही है। आप जो देखते हैं कि सिक्स लाइन से स्ट्रीट बन रही है, सड़कें बन रही है, हाईवे बन रहा है और कुछ बन रहा है, ये सब कौन बन रहा है, ये सब वर्ल्ड बैंक का पैसा है जो गवर्नमेंट एजेंसी बनवा रही है। तो वो तो किसी भी पार्टी की गवर्नमेंट होगी वो तो बंद कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है कि काउंसिलर जो होता है मुकामी वो कहता है कि मैं बनवा रहा हूं, वो तो एक्सप्लेनेशन कॉल हो जाएगा, जवाब तलब हो जाएगा कि पैसा वापस कैसे आया, हमने आपको एक साल में इतना पैसा दिया था कि अपनी कंस्टिट्यूंसी में डेवलपमेंट का काम करके रिपोर्ट कीजिए। अगर फर्ज कीजिए उसने आधा पैसा खर्च किया और आधा वापस कर दिया तो उससे एक्सप्लेनेशन कॉल करेंगे वर्ल्ड बैंक खुद कि आपका पैसा खर्च क्यों नहीं हुआ, इसका मतलब है कि आप कैपेबल नहीं है कि आगे सारा आपको ग्रांट दी जाए। तो ये तो लोगों की नावाफियत है, सिस्टम से नावाफियत है जिसकी वजह से लोग डिसगाइड किए जाते हैं। किसी भी पार्टी का पैसा होगा, किसी भी पार्टी की हुकूमत होगी, वहां तो डेवलपमेंट का काम होना ही होना है। इसलिए कि मल्टीनेशनल्स को अपने इन्वेस्टमेंट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनको बनी हुई सड़कें चाहिए, उनको अच्छी रेलवे चाहिए, उनको अच्छा कम्युनिकेशन सिस्टम चाहिए, इसके लिए वो सब ये काम करवा रहे हैं। और दूसरी बात ये कि इतना ज्यादा बिलियंस के कर्जे में जकड़ रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी पूरी तरह उनके हाथ में आ जाए, और वो आ गई है पूरी तरह उनके हाथ में आ गई। तो ये किसी पार्टी का काम ही नहीं है कि वो सड़कें बनवाए कि नहीं बनवाए, किसी भी पार्टी का होगी ये तो बने। इस तो लोगों को गलतफहमी दूर करने की जरूरत है।